बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ें यानी कि नॉइस एक्सपोजर जो है वो आपकी समात को मुतासर कर सकता है। यानी कि अगर आप किसी ऐसी जगह पे काम करते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा मशीनों का शोर है, किसी नॉइज़ी एनवायरनमेंट में काम करते हैं, या फिर आप जो है वो किसी ट्रैफिक में काम करते हैं, ट्रैफिक वार्डन है, या फिर आप बहुत ज़्यादा एयरबड्स का यूज़ करते हैं, या फिर आप जो है वो हेडफोन इस्तेमाल करते हैं, तो आपको जो है वो हियरिंग लॉस हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप एयर प्लग का यूज़ करें। अगर आप ऐसी जगह पर किसी नॉइज़ी एनवायरनमेंट में काम करते हैं तो आप एयर प्लग का यूज़ करें, या फिर आप जो है वो कम से कम जो है वो हेडफोन या फिर जो है वो एयरबड्स का यूज़ करें। और अगर आपको हियरिंग लॉस हो गया है तो जल्द से जल्द अपना हियरिंग टेस्ट करवाएं, और हो सकता है कि आपको हियरिंग एड्स भी लगाना